Hi everyone. In the previous lecture, we have seen the IUPAC nomenclature of some of the complex compounds. I have given some examples to you and we have taken on the board also. At the same time, we have seen what do we mean by isomerism and what are the types of isomerism that is present in case of coordination compounds. So, structural isomerism as well as stereoisomerism, these two types of isomerism exist in case of coordination compounds. अगर देखा जाए तो structural isomerism जो होता है ये होता है चार type का. The first one is ionization isomerism, second one was the linkage isomerism. I think we have taken these two in the last lecture. Now the third type of isomerism is coordination isomerism. Now see, it's a type of isomerism which arises due to different complex ions having the same molecular formula. Now suppose this is the first example of a complex. Okay, you can see here now six ammonia ligands are present here with a cobalt and six cyan ligands are present with the chromium. But now see, its coordination isomerism, now we have interchange. अगर आप देखोगे यहां पर क्रोमियम के है, क्रोमियम has six ligands, but they are now ammonia ligands and cobalt is now having cyan ligands. Remember, पहले कोबाल्ट के साथ में अमोनिया थे, अब यहां पे साइनाइड है. क्रोमियम में पहले साइनाइड थे, अब यहां पे अमोनिया है. सो देयर इज इंटरचेंज ऑफ लिगेंड्स बिटवीन द कैटायनिक एज वेल एज एनायनिक एंटिटीज, दैट इज नोन एज अ कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म. सो दे आर हैविंग द सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बट आर हैविंग डिफरेंट कॉम्प्लेक्स आयंस, इज नोन एज coordination isomerism. And this is an example of this coordination isomerism. You can see, as I told you, there is an exchange of ligands between the cationic as well as anionic entities. The last type of isomerism is known as hydride isomerism. The meaning of the term, you know, hydride is nothing but water. So here the compounds having the same chemical composition, you can see they are having same molecular formula. I mean they are having the same chemical composition, but they differ in the number of H2O molecules inside and outside the coordination sphere. For that, if you see the first example, pehle complex mein kya hai? There is the presence of six water molecules inside the coordination sphere and not a single molecule of water is present outside. So yahan pe six water molecules hai inside aur teen Cl ke hai outside. Dusre complex mein dekhiye aap, yahan pe five hai water molecules inside the square bracket aur ek jo hai wo bahar gaya hai. At the same time yahan pe two Cl hai aur ek Cl hai inside. Now here chromium is having the yes coordination number 6 here. So yahan pe bhi 6 hi hai coordination number aur yahan pe bhi 6 hi hai coordination number. Kaise? Ye rahe 5 water ke aur yahan pe ek hai Cl ka. Lekin aap agar dekhoge to isme hai 7, I mean 6 water molecules hai inside the square bracket aur yahan pe hai 5 inside, ek hai outside. Aur teesre example mein agar aap dekhoge, now see, there is a presence of four water molecules inside and two water molecules outside the square bracket. So they are inside four and outside two, and you can see now they are known as a hydride isomerism. They are also known as solvate isomerism. You can see there is a different type of colors. You know, the first complex will have violet color and now this will have the green color. Okay, so this complex, I think this complex is also having the color of the complex will be
here is blue green color, blue green color. So you can see when the number of water molecules inside and outside the square bracket will change, there will also change in the color. So these are the four types of structural isomerisms present in case of coordination compounds. Please kindly note down this and then we will proceed for the next topic, and nothing but the stereoisomerism. Now the next type of isomerism is nothing but stereoisomerism. Okay, now here the compounds having same molecular formula but are having different spatial, as the name suggests, spatial, but not within the space. So they have different spatial arrangement of atoms or groups around the central metal atom. Yes, they are known as a stereoisomers, and this phenomenon is known as stereoisomerism. Now, stereoisomerism is of two types. The first one is geometrical isomerism, and the second one is here optical isomerism. So, first of all, we will see here what is the meaning of the what are the examples of geometrical isomerism. देखिए अभी पहला यहां पे जो पार्ट है वो है geometrical isomerism. Okay, so as the name suggests here, these are the isomers. They differ in the spatial arrangement of atoms or groups. So they differ in the spatial arrangement of atoms or groups. और एक बार ये isomerism जो होता है it is present in the coordination number 4 with the square planar geometry as well as coordination number 6 with octahedral geometry. So the compounds with coordination number 4 and square planar geometry as well as the compounds with coordination number 6 and octahedral
geometry. Shows, yes, geometrical isomerism. याद रहे, इसमें भी आपने देखा, आपने पढ़ा होगा पिछले साल सीस ट्रांस टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म इन केस ऑफ अल्किन्स. तो अगर यहां पे क्या होता है, when the similar groups lie on the same side of the double bond, it is known as a cis isomer. And when they lie on the opposite side of the double bond, they are known as a trans isomer. Similarly, here in this case, similar groups, they will lie on the same side of the metal, central metal atom. It is known as a cis isomer. And in that case, suppose the groups or atoms, they are attached on the opposite side of the central metal atom, it is known as ट्रांस आइसोमर. सो सेम यहां पे भी वैसा ही होगा. अभी देखिए, हम इधर देखेंगे कुछ एग्जांपल्स. इसमें हम यहां पे देखेंगे स्टीरियो आइसोमेरिज्म. ऑफ कंपाउंड्स विथ कोऑर्डिनेशन नंबर 4. Let me tell you one thing. Please note down this thing. What? Note. क्या? अगर coordination number 4 है और geometry आपको पता है, when the coordination number is 4, we have seen the topic here, coordination polyhedron. So ऐसे में अगर coordination number होता है 4, तो होती है दो, two are the possibilities. First one is a square planar. And the other one is nothing but tetrahedral. तो coordination number अगर 4 है और geometry है tetrahedral, तो ऐसे complex ये नहीं दिखाते. They will not show geometrical isomerism. So you have to note down this also. Coordination number 4 के compounds जिनकी geometry होती है tetrahedral, they will not show geometrical isomerism. I repeat. So स्टेरियो आइसोमेरिज्म ऑफ कंपाउंड्स विद कोऑर्डिनेशन नंबर 4. अभी इसमें हम यहां पे एग्जांपल देखेंगे कॉम्प्लेक्स ऑफ द टाइप. द फर्स्ट वन हियर विल बी Ma2 एंड Be2. ओके, सो हियर एग्जांपल, हियर आई विल टेल यू. Now, as that is, I have to show here square bracket on this size. देखिए, अब हम यहां पे एग्जांपल लेंगे इस कॉम्प्लेक्स का. यहां पे जो M लिखा है मैंने, this M is nothing but central metal atom. Central metal atom है यहां पे. और यहां पे A and B, ये जो दिए है, they are nothing but monodentate ligands. ठीक है, अभी देखिए यहां पे प्लैटिनम रहेगा सेंटर में. सो प्लैटिनम विल बी प्रेजेंट एट द सेंटर. एंड नाउ वी हैव टू शो द टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म हियर. इसमें देखिएगा, अगर अमोनिया जो दो लिगैंड है वो आ गए एक साइड में और दोनों सीएल है एक साइड में, आप यहां पे देख सकते हो. सो वी हैव राइट हियर बोथ द लिगैंड्स, सिमिलर लिगैंड्स, दे आर प्रेजेंट टू द एडजेसेंट साइड्स. यू नो दे आर नथिंग बट एडजेसेंट साइड्स. सो इट इज नोन एज अ सीस आइसोमर. और अगर यहां पे हम बात करेंगे कि इधर पैटिनम है और इसके अगर एक अमोनिया का है लिगैंड इस तरफ, दूसरा अमोनिया का लिगैंड है इस तरफ, और एक सीएल इधर दूसरा सीएल इधर, तो ऐसे में आप यहां पे देख सकते हो कि सिमिलर लिगैंड्स, सिमिलर ग्रुप्स और लिगैंड्स,
they are present on the opposite side of the central metal atom. अगर यहाँ पे ये अमोनिया है तो इसके इस तरफ दूसरा वाला अमोनिया है, so it is known as a trans isomer. You can see अगर यहाँ पे एक सेल है तो दूसरा सेल कहाँ पे है, is present on the opposite side of the platinum. So it is known as a, you know, this is the kind of example. So we can view. C's में similar group जो है वो आएंगे एक तरफ, और जो group है अगर सिमिलर ग्रुप आते हैं ऑन द अपोजिट साइड, इट इज नोन एज अ ट्रांस आइसोमर. सो ये अमोनिया अगर इस तरफ है तो नाउ दिस इज द डिफरेंट नो अमोनिया प्रेजेंट एट ऑन द अदर साइड. ओके, सो नोट डाउन दिस ऑल्सो. नाउ द नेक्स्ट टाइप ऑफ कॉम्प्लेक्सेस हियर यहां पे मैंने लिखा है और वो है एम ए टू एम बी सी. एम इज अगेन सेंट्रल मेटल एटम और ये ए बी सी जो है ये तीनों क्या है, दे आर नथिंग बट मोनो डेंटेड लिगेंड्स. एंड इस एन प्लस इज नथिंग बट द चार्ज ऑफ द कॉम्प्लेक्स, मे बी इट्स अ पॉजिटिव चार्ज और मे बी इट्स अ नेगेटिव चार्ज. तो इसमें अभी यहां पे ये जो लिखा है कॉम्प्लेक्स में इस तरीके से, और सी कैसे होता है यहां पे सीस और ट्रांसफॉर्म. प्लैटिनम इज एट द सेंटर एंड यू नो दैट यू हैव टू शो द फोर बॉन्ड्स लाइक दिस. देखिए ये सब जो है जिनका होता है चार कॉर्डिनेशनल नंबर, ये सभी के सभी होते हैं स्क्वेयर प्लेनर कॉम्प्लेक्स, क्योंकि हमने देखा है कि इन केस ऑफ टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स दिस काइंड ऑफ आइसोमेरिज्म विल नॉट अकर. तो यहां पे हम बात करेंगे इनकी. अभी देखिए यहां पे अगर अमोनिया के लिगैंड आते हैं एक तरफ और बचा है मेरा अभी सीएल और बीआर, मैंने यहां पे बीआर लिखा और यहां पे सीएल लिखा. नाउ यू कैन सी दिस स्ट्रक्चर प्रॉपरली. यहां पे आपको दिखा दे रहा है कि बोथ द अमोनिया लिगैंड्स दे आर प्रेजेंट एट द एडजेसेंट पोजिशंस, आई मीन दे आर ऑन द सेम साइड, एंड बी आर एंड सी एल दे आर प्रेजेंट ऑन दिस साइड, मतलब सेम साइड. दिस इज नोन एज सीस. सो सीस. एंड अगर यहां पे हम बात करेंगे इसके ट्रांसफॉर्म की तो देखिए ये कैसे आएगा. यहां पे अमोनिया का लिगैंड है इस तरफ तो दूसरा अमोनिया का लिगैंड आएगा इस तरफ. यू कैन सी नाउ अमोनिया लिगैंड्स आर प्रेजेंट एट द अपोजिट साइड्स ऑफ द सेंट्रल मेटल एटम. सो हियर एक आएगा यहां पे बीआर और यहां पे आएगा सीएल. नाउ यू कैन सी दिस इज नथिंग बट द ट्रांसफॉर्म. ये है सीस और ये है ट्रांस. ओके, सो दिस इज नथिंग बट द कॉम्प्लेक्सेस ऑफ द टाइप MA to BC. अगर आप देखोगे तो यहां पे हमने स्मॉल लेटर्स को यूज किया है, यू नो स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी को यहां पे यूज किया है क्योंकि ये सब के सब होते हैं मोनोडेंटेड लिगैंड्स. ओके, अभी यहां पे अगर देखोगे हम बाद में बात करेंगे इसके बारे में फिलहाल, बट आई विल गिव यू आइडिया. अगर होता है कैपिटल में सो दे आर नथिंग बट यस दे आर पॉलीडेंटेड लिगैंड्स. ठीक है, तो अभी देखो यहां पे कॉम्प्लेक्सेस ऑफ द टाइप एम ए बी सी डी. अभी यहां पे आप देखोगे कि चारों के चारों लिगैंड्स दे आर टोटली डिफरेंट. तो ऐसे में और आपको पता है एम यू नो ए बी सी डी आई मीन फोर टोटल लिगैंड्स आर डिफरेंट. सो अगर आप देखोगे यहां पे बी आर है, सी एल है, एन एच थ्री है और ये बी वाई. सो ऑल दिस फोर लिगैंड्स आर प्रेजेंट हियर. Let's see how many you know isomers are possible here in this case. So I will draw here. You know, in this case, there is the presence of three different types of isomers. एक काम करेंगे हम यहां पे लिखेंगे बी आर
then here will be Cl, then NH3 and then Py. Okay, if you connect like this, this is nothing but the structure of the first isomer. जो मिडल वाला है, I will show with the blue pen so that you can see clearly. यहाँ पे आप एक काम करो, Br का जो है पोजिशन मत बदलो. Now in the next case, Br is here, okay? Then next will be here Cl. Here will be NH3 and here will be Py. If you see it properly, it will look like this. This is the other one isomer, and in the next case again, Br को आपको नहीं बदलना है, Br को मैंने वहां पे replace करके रखा है. अभी पहले केस में अगर आप देखोगे तो Br के बिल्कुल सामने कौन आ रहा था, अमोनिया. इन द नेक्स्ट केस देखो Br वही पे है लेकिन Cl आ रहा है अभी दूसरे एग्जाम्पल में. अभी तीसरे केस में जो तीसरा बचेगा वो है Py, ये आएगा अमोनिया Br के अपोजिट. सो इधर आना चाहिए Py, फिर यहां पे आप लोग कह सकते हो यस NH3 एंड हियर विल बी Cl. हियर वो है नेक्स्ट टाइप ऑफ यस कॉम्प्लेक्स. सो सोचना ये है आपको कि ये तीनों के तीनों आइसोमर्स में Br के सामने देखिए क्या है. पहले केस में अमोनिया है, दूसरे केस में Cl है और तीसरे केस में यहां पे Py है. ओके, आप यहां पे देख सकते हो. ठीक उसी तरीके से अगर आपने सोचा, एक सेकेंड, अगर आपने यहां पे सोचा इन केस ऑफ अमोनिया या फिर Cl, चलो हमने यहां पे बताए तो Cl के सामने यहां पे आया है Py, ठीक है. Cl के सामने अगर आप देखोगे तो यहां पे आया है Br और यहां पे Cl के सामने कौन आया है, अमोनिया. मतलब किसी भी एक लिगैंड के ऑपोजिट तीनों आइसोमर्स में तीन अलग अलग आएंगे लिगैंड्स. आया समझ में? ठीक है, वंस अगेन अगर आप सोचेंगे Br के बारे में तो यहां पे क्या आएगा, इन द फर्स्ट एग्जांपल देयर इज अमोनिया अपोजिट टू Br, इन द नेक्स्ट एग्जांपल देयर इज अ Cl अपोजिट टू Br, एंड द नेक्स्ट एग्जांपल देयर इज अ Py अपोजिट टू Br. मतलब दिस इज द टाइप ऑफ यू नो स्क्वायर पेयर अगेन एंड नथिंग बट थ्री टाइप्स ऑफ आइसोमर्स आर द सेम. ओके, सो यहां पे आपको मैं बोलूंगा एक बार, इफ देयर इज अ मेटल प्रेजेंट ओवर हियर, हियर दिस इज द वे ऑफ नंबरिंग. आपको इस तरीके से नंबरिंग करना है इन केस ऑफ स्क्वेयर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस हैविंग कोऑर्डिनेशन नंबर 4. सो स्क्वेयर प्लेनर कॉम्प्लेक्स के लिए जिनका 4 होगा कोऑर्डिनेशन नंबर हियर, तो ऐसे में हम इस तरीके से नंबरिंग करेंगे. हियर ऑल्सो नोट डाउन वन मोर थिंग, नोट यस, इफ द लिगैंड्स आर प्रेजेंट, इफ लिगैंड्स आर प्रेजेंट एट द पोजिशंस, कौन कौन सी, 1 and 2, मतलब ये दोनों, या फिर 2 and 3 ये दोनों, 3 and 4 ये दोनों, एंड देन 1 and 4 ऐसा अगर रहेगा, आई मीन द लिगैंड्स, इट इज नोन एज सीस आइसोमर. ओके, इफ द सेम लिगैंड, यहां पे क्या चाहिए,
If the same ligand are present at the positions 1, 2, या फिर 2, 3, या फिर 3, 4, या फिर 1, 4, it is known as a cis isomer. And if the same ligands are present at कौन सा? Yes, 1, 3 and 2, 4, it is known as trans isomer. So note down these things. ठीक है, इसमें ज्यादा क्वेश्चन तो आते नहीं, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि यू नो इन केस ऑफ एनी काइंड ऑफ एग्जाम्स, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, दे मे आस्क यू सच अ काइंड ऑफ क्वेश्चंस इन डिटेल्स. ओके, अगर आप देखते हैं कॉम्प्लेक्स ऑफ द टाइप एम ए बी टू एन प्लस एंड माइनस, अभी यहां पे जो भी रहेगा एम, एम इज नथिंग बट सेंट्रल मेटल एटम, और यहां पे जो ए बी लिखा है मैंने, इट इज नथिंग बट, यस ए बी इज नथिंग बट अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेड लिगैंड, अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेड लिगैंड. देखिए ए बी अगर होता है तो हम उसको बोलते हैं अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेड लिगैंड, मतलब अगर उस लिगैंड को आप बीच में से काटोगे तो दोनों तरफ आपको इक्वल पार्ट्स नहीं मिलेंगे, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज अनसिमेट्रिकल. देखिए फॉर एग्जांपल अगर हम बात करेंगे इथिलीन डायमाइड की, तो आपको पता है CH2NH2, इफ यू कट लाइक दिस यू विल गेट द टू इक्वल पार्ट्स, इट इज नोन एज अ सिमेट्रिकल बाइडेंटेड लिगैंड. और इसके लिए हम लोग सिंबल यूज करेंगे AA, लेकिन यहां पे सिंबल क्या दिया है AB, तो क्या मतलब हुआ इसका, यह है अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेड लिगैंड. सो अभी यहां पे ये जो दिया है आपको, ये है ग्लाइसिनो, ग्लाइसिनो इफ यू सी द स्ट्रक्चर ऑफ ग्लाइसिनो, ग्लाइसिनो हियर इट इज नथिंग बट NH2 CH2 CO and O minus, ये होता है ग्लाइसिनो. ठीक है, माइनस साइन यू बी हियर. अभी यहां पे हम देखेंगे इसका कैसे आएगा वो एसोमर, सीस और ट्रांस वाला, इधर आएगा प्लैटिनम, इधर आएगा प्लैटिनम. सीस और ट्रांस, फर्स्ट ऑफ ऑल ये विल बी NH2, देन CH2, CO एंड देन O. ओके, NH2, CH2, CO एंड O. हियर NH2, CH2, CO एंड O. इफ यू जॉइन दिस लाइक दिस यू विल सी, इसको हम बोलेंगे यहां पे सीस आइसोमर. अभी यहां पे देखो, यही अभी मैं लिखूंगा इसका ट्रांसफॉर्म कैसे आएगा. I will like it here on this side. The space over is here is present. So, NH2, CH2, CO and O. And here will be NH2, CH2, CO and O. ऑप्शन थोड़ा सा यहां पर. नाउ यू कैन सी दिस स्ट्रक्चर केयरफुल, क्या है यहां पे, इफ यू सी इस प्रॉपरली NH2 एंड NH2 दे आर प्रेजेंट एट द एडजेसेंट साइड्स. सिमिलरली CO का यहां पे जो योग दिखा है ना आपको, ओ
ये भी है एट द एडजेसेंट साइड्स, इट इज नोन एज अ सीस। हियर इन दिस केस NH2 अगर इस तरफ है तो दूसरा NH2 आएगा इस तरफ, इसको बोलेंगे ट्रांस। और ये ऑक्सीजन अगर इस तरफ है, दूसरा ऑक्सीजन यहां पे आ रहा है, इस तरफ आ रहा है, दिस नोन एज अ ट्रांस। ओके, दिस इज नोन एज अ ग्लाइसिनो, दिस इज नथिंग बट ग्लाइसिनो लिगैंड। इट इज यस अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेट लिगैंड। आई टोल्ड यू द मीनिंग ऑफ अनसिमेट्रिकल, ये था सिमेट्रिकल और यहां पे ये कैसा है, ये है अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेट, बिकॉज इट इज हैविंग टू पॉइंट ऑफ अटैचमेंट्स, इट इज नोन एज अ अनसिमेट्रिकल bidentate ligand. Okay, so this is an example of complex of the type MAB2. AB मतलब ऐसा समझ में unsymmetrical bidentate ligands. ठीक है, and I told you in case of coordination number 4 and tetrahedral geometry there is no presence of geometrical isomerism. Okay, note down this one, all these examples carefully. The next part is nothing but here six coordination number. यहाँ पे थोड़ा सही हो रहा है, I know, but यहाँ पे लिखा है six coordination number. Now, in case of a compounds having six coordination number, the geometry will be yes nothing but octahedral. You know, there is the presence of 8 faces. तो यहां पे क्या होंगे, देयर आर प्रेजेंस ऑफ 8 फेसेस एंड 6 वर्टाइसेस। मेटल एटम एंड मेटल इज प्रेजेंट एट द सेंटर ऑफ द ऑक्टाहेड्रॉन एंड 6 लिगैंड्स आर प्रेजेंट एट द 6 वर्टाइसेस। सो ये हो जाएगा हमारा मतलब इस काइंड ऑफ यू नो आइसोमेरिज्म। अभी यहां पे अगर हम बात करेंगे तो द मेटल आई मीन कोऑर्डिनेशन के जो भी होंगे कॉम्प्लेक्सेस विथ फॉर्मूला MA6 एंड एस MA6 एज वेल एज आई थिंक इट्स अ MA5B MA5B ऐसे जो कॉम्प्लेक्स यहां पे रहेंगे दे विल नॉट शो yes this type of isomerism. इसका रीजन ये है क्योंकि इसमें स्पेशियल अरेंजमेंट पॉसिबली नहीं होगा, इसलिए यहां पे MA6 मतलब जहां पे 6 के 6 लिगैंड बिल्कुल सेम हो या फिर 5 लिगैंड सेम हो और एक अलग हो, इनमें स्पेशियल अरेंजमेंट पॉसिबल नहीं होता है, दैट्स व्हाई दे विल नॉट शो such a kind of geometrical isomerism. Remember this thing. अभी आपको समझ में आना चाहिए, मतलब समझ में आने के लिए मैं यहां पर डायग्राम निकाला है, यू नो दिस इज नथिंग बट यू नो फॉर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स हैविंग 6 मोनोडेंटेट लिगैंड। तो देखिए यहां पे ये है पोजीशन नंबर 1, ये है 2, ये है 3, ये है 4, ये है 5 और ये है यहां पे 6. सो हियर 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6, 1 एंड 6 दे आर प्रेजेंट एट द अपोजिट साइड्स। अभी यहां पे देखिए इफ द सेम लिगैंड्स ऑक्यूपाई द पोजीशंस कौन कौन सी, नाउ आई विल शो हियर वन टू वन थ्री वन फोर वन फाइव या फिर 2, 3 ओके या यस 2, 3, 2, 5 ओके। मतलब देखिए ना इस तरीके से अगर होता है, या अगर आप बात करते हैं 6 के लिए तो क्या आएगा पता है,
सिक्स फोर सिक्स टू सिक्स फाइव एज वेल एज सिक्स थ्री। तो ऐसे अगर रहेंगे लिगैंड्स के पोजीशंस तो हम इसको बोलेंगे यस दे आर नोन एज अ सीस आइसोमर्स। सो देखिए ना फ्रॉम वन वन टू वन थ्री वन फोर वन फाइव एंड फॉर सिक्स सेम ईयर सिक्स थ्री सिक्स टू सिक्स फाइव सिक्स फोर और टू थ्री एंड टू फाइव ऐसा अगर दिया है तो ये सब आएंगे सीस आइसोमर्स में। When the same ligands are present at these positions, it is known as the cis. लेकिन अगर देखिए 1 and 6 they are opposite, then 2 and 4 they are opposite and 3 and 5 they are so opposite, they will form the trans isomers. Very easy students. देखिए आप देख सकते हो यहाँ पे 1 and 6 they are at opposite sides, 2 and 4 and 3 and 5 they are known as a trans isomers. So this diagram will help you. Okay. So and this is this is the numbering. You have to remember. क्योंकि अगर आपके पास ये numbering पता है आपको, तो आपको पता है किसको बोलना है cis और किसको बोलना है trans. ठीक है. अभी हम यहाँ पे एक example लिखेंगे. यहाँ पे क्या दिया है? This is a metal. So I will write here cobalt. Cobalt is at the center. Cobalt is at the center. Okay. Now you can see here NH3, four ligands are there. NH3 and here so NH3, all the NH3 they are present at on the same side or they are on the adjacent side here, adjacent positions. यहाँ पे अगर है CL इस तरफ ऐसा है और इसको मैं कहूंगा इधर लिखूंगा स्क्वायर ब्रैकेट में चार्ज है पॉजिटिव, इसे मैं कहूंगा cis। और अगर देखिए मुझे लिखना है ट्रांस तो कैसे आएगा? एक सीएल यहां पर दूसरा सीएल यहां पे, देखिए अगर आप देखोगे तो 1 and 6 पोजीशंस पे यहां पे आ जाएगा और मेरे पास चार होने के लिगैंड्स है, मैं यहां पे इनको लिखता हूं 10 पोजीशंस पे। अभी आपको पोजीशंस का पता चल जाएगा अगर वो डायग्राम आपने देखा तो। इसको मुझे करना पड़ेगा स्क्वायर ब्रैकेट और जो कुछ यहाँ पे चार्ज है मैं यहाँ पे इधर लिखता हूं, ये आएगा ट्रांस में। ठीक है. So in this way we can write cis and trans isomers for the complexes of the type MA4 and B2. ठीक है. तो बस बाकी यहाँ पे जैसे मैंने आपको बोला ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी है कि ये MA6 and MA5B they will not show such a kind of isomerism. फिलहाल हम यहाँ पे रुकते हैं थोड़ा, अगर आपको यहाँ पे शाइनिंग का प्रॉब्लम आ रहा होगा ओके आई विल मेक इट क्लियर so that you can see the board very easily. आज के लिए हम यहाँ पे रुकेंगे, बाकी का जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है हम लेंगे नेक्स्ट लेक्चर में. ओके टिल दैट गुड बाय एंड टेक केयर.